त्योहारों के नाम पर सड़कों पर ये कैसा कान फोड़ू तमाशा चल रहा है, जरा इस वीडियो में देखिए। जुलूस में बज रहे डीजे का बेस इतना तेज है कि दुकान में रखी बोतलें और सामान कांपकर नीचे गिर रहा है और बेचारा दुकानदार बेबस बैठा है। नियम कहते हैं कि दिन में शोर 65 डेसिबल से ज्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन सरेआम नियमों की धज्जियां उड़ रही हैं। क्या कान फाड़ देने वाले इस शोर के बिना कोई जश्न पूरा नहीं हो सकता? इस डीजे कल्चर पर आपकी क्या राय है?